खांसी बुखार का मतलब क्या कोविड-19 है? ऐसा होता तो नहीं है, लेकिन लोगों को ऐसा ही डर सता रहा है। दरअसल ऐसे सिस्टम वाले कोरोना पॉजिटिव पाए जा रहे हैं। मतलब साफ है कि अलर्ट रहें, बीमारी को हल्के अंदाज में न लें। एसकेएमसीएच में कार्यरत चिकित्सक इस संबंध में खास सलाह दे रहे हैं। आइए जानते हैं। नमस्कार, मैं डॉक्टर MS फैजी, औषधि रोग विशेषज्ञ एसकेएमसीएच मुजफ्फरपुर से बोल रहा हूँ। आजकल जो कोविड-19 की जो समस्या पैंडेमिक जो पूरे देश में या पूरे विदेश में फैली हुई है, इसके बारे में मैं दो चार शब्द कहना चाहता हूँ। आप लोग मास्क का उपयोग सदैव करें, जहाँ तक हो सके घर पे रहें, और कोई भी सिम्टम हो जैसे सर्दी, खांसी, बुखार, पेट में दर्द, लूज़ मोशन, इसको गंभीरता से लें और तुरंत अपनी जांच निकट स्वास्थ्य केंद्र में कोविड-19 की कराएं। आजकल ये जो म्यूटेंट वायरस है वो तुरंत आपके लंग्स को अफेक्ट कर रहा है और 1-2 दिन में ही आपके लंग्स पूरी तरह से प्रभावित हो जा रहे हैं, और ऐसे मरीज़ में ऑक्सीजन का लेवल तुरंत घट जाता है और उन्हें ऑक्सीजन और वेंटिलेटर की पर रखना पड़ता है। इसलिए हमेशा कोई भी सिम्टम आए तुरंत डॉक्टर से परामर्श लें और अपनी जांच कराएं। धन्यवाद। सर, एक चीज़ हमें बताइए, अभी जो अचानक बुखार सर्दी खांसी है, क्या इसमें कोविड का संदेह ज़्यादा आता है क्या? बिल्कुल। अभी जो ज़्यादातर सर्दी खांसी बुखार और पेट दर्द और लूज़ मोशन के जो मरीज़ आ रहे हैं, उनमें अधिकतर मरीज़ों में ये देखा गया है कि उनका कोविड-19 पॉजिटिव आया है। इसलिए हमेशा ये सब जो लक्षण हैं इन पर गंभीरता लें और हमेशा जाके डॉक्टर से परामर्श लें, ताकि वो डॉक्टर सही समय पर जांच करा के आपकी जान बचा पाएँ। अच्छा सर, जांच की सुविधा कहाँ है? प्राइवेट में भी है कि सिर्फ गवर्नमेंट? नहीं, जांच की सुविधा सभी बड़े प्राइवेट लैब्स और मेडिकल कॉलेज, सदर हॉस्पिटल, इवन छोटे PSC में भी ये सुविधा उपलब्ध हो गई है, जहां आपका सैंपल कलेक्ट करके मेडिकल कॉलेज में जांच के लिए भेजा जाता है। तमाम लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब करें डिजिटल न्यूज़ 20।